अरे हल्का पेट खराब है और कुछ नहीं। भाई अरे बिरयानी हजम नहीं हुआ, पेट खराब है। अरे ग्राउंड पे हेलो रख अरे ग्राउंड पे अटक गया। तुम्हारा पेट अटक गया भाई। रख रे भाई, रख रे थोड़ा। सॉरी। अरे क्या किए भाई, तुम बासी बिरयानी खिला दिए भाई, पेट खराब हो गया। क्या कर रहे भाई? अरे भाई तुम बासी बिरयानी खिला दिया, मेरा पेट खराब हो रहा है, सब देख रहा हूँ उनको लिफ्ट में। अरे भाई कैसा आदमी है रे भाई? अरे भाई तुमसे कट्टी भाई, हम बात नहीं करेंगे तुमसे। हेलो। अरे हल्का तबीयत खराब है, थोड़ा पेट खराब है। बेटा बिना तो मिला है। हाँ हल्का तबीयत खराब है। अरे शर्मा जी का समोसा सही नहीं था, तो पेट खराब हो गया। अरे सुबह से थोड़ा तबीयत ढीला ढीला लग रहा है, मैंने पेट थोड़ा ठीक नहीं है। अरे पेट थोड़ा ठीक नहीं है, थोड़ा लिफ्ट में है, थोड़ा बाद में बात करते हैं। अरे थोड़ा पेट ढीला है, थोड़ा तबीयत खराब है। हाँ थोड़ा पेट खराब है मेरा। अरे डॉक्टर बोले थे कि टैबलेट दीजिए, थोड़ा मेरा पेट खराब है। हाँ थोड़ा हल्का पेट खराब है।